Hello friends. Hope you all are doing well. Welcome back to our channel, The Unknown Friends. Let's go. Kamera kula. Ya? ये वाला पत्थर ना सीधा लगा पीछे हवा ना ताकि उसमें ना लगे नरे परे। ये जो छोटे छोटे है ना ये लगा साइड में सीधे से लेवल कम रखिए सिर्फ ये आधे जितने बन चुका है हमारा झूला। देखते हैं आप। देखते हैं दोस्तों, ये हमारा चूल्हा बना है। लकड़ियाँ हम ला चुके हैं थोड़ी बहुत। बहुत देश में चारों से थोड़ा सा पानी फेंक दो। बस। ये तो परफेक्ट मिट्टी है। ऐसी मिट्टी तो ढूंढ रहा था मैं उस टाइम। नीचे से भी लगा लिया। ये जुगाड़ हो रहा है ताकि ये चले ना, काला ना हो। बाहर नहीं हो रहा है होता ही ऐसा है। चल भाई काली ले आके दिला लेने से। बस पानी कम पड़ेगा ना हाथ में। अरे इस पानी को इसमें डाल देंगे, एक बारी और आएगा फोन। तो तेरे को थोड़ी देर के लिए आग नहीं जली है नीचे, तो मेरे को लगा अभी तो हो ही नहीं लगा। आग मैं थोड़ी ना जलानी चूल्हा जिसने बनाया वो जलाएगा। पहले तो धुला देते हाथ में जाते गई तो भाग जाएंगे। छलांगे मारनी इसके ऊपर। कैंप फायर फोटो जी फोटो बड़ी बड़ी और देख बार तू ये तो नहीं चलेगा इसके साइड के ये ढक्कन के लोहा ही है ना, प्लास्टिक प्लास्टिक ये नहीं ऊपर है वो नहीं चलता। पुराना वो नहीं चलेगा ना। चल ऊपर को कर पूरा तो दिखेगा। हाँ यहाँ ठीक। देखते हैं दोस्तों, बढ़िया सा हमारे अंडे और
आलू बॉयल होते हुए कैंप फायर पे। ये देखते हैं आप कितना सही रंग आ रहा है, बढ़िया साफ़ सुथरा काम देखते हैं आप। और उस दिन तेज करी थी, पत्थर में बनी नहीं बात। पत्थर किया था ना तेज, जो पत्थर से काट लेता ना उसके बाद तो पत्थर से कट जाने थे प्याज जो भी काट रहा था। यही मिर्चे यही सारी रख दी मैंने, सारी काट देनी। चार पीस करे इसके बस यार बार बार तड़का नहीं लगाने का मन करता है। एक तो ना गैस भी नहीं है, ऊपर से इसमें लग तो जाएगा तड़का। भाई आज अंडे हो चुके हैं बॉयल और देखते हैं आप सारे काम देसी जुगाड़ से करते हैं। अरे छिलका क्या भैंस से गर्मी बहुत है। अंडे छिलते हुए बहुत ज़्यादा ठंडे हैं। वीडियो में यार आपको वेजिटेरियन आ गया होना। इतना लंबे नहीं कर तैन तो और छुट्टी करनी है। एक तो देख, तैने तूने नहीं बोलना, आपने बोलना है, ठीक है? आपने घंटे हो जाओ अब ठीक है। हाँ यार तो फ़ोन तो है टूटी हुई उसका ओनली करे मेरा बना लियो देखियो। बैग घुमा दो फिर सारा काम खराब हो। उनको पता नहीं चलना, नहीं नहीं उनको पता नहीं चलना चाहिए ना कि हमने आलू से करी थी। अरे आलू के बहन से यही तो सीक्रेट है। बंदा है आधे घंटे ठीक है अभी बहुत गाड़ी है इसी के पतला कर रहा है। नहीं करना चावल नहीं खाने हमने करेंगे इसको अभी पकड़ना दे थोड़ा जब बनाएंगे ठीक है। ऑन है ना क्यों? हाँ तेल है तो बड़ा इसको बनाते हैं क्या